नमस्कार दोस्तों, नमस्कार। आज हम आए हैं भोपाल के बीएचएल क्षेत्र स्थित एकता पार्क में। अगर आप भी शहर के शोर से दूर शांति ढूंढ रहे हैं तो यह वीडियो आपके लिए है। गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। तो गाइस, फटाफट हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। तो गाइस चलिए हम आपको आगे का वीडियो दिखाते हैं और आपको इस पार्क का सैर कराते हैं। गाइस, ये जो रोड है बरखेरा पठानी एमपी नगर की तरफ से आता है और ये है इंद्रपुरी के तरफ जो रोड जाने वाली वो है। तो गाइस, ये है एकता पार्क का एंट्रेंस। यहाँ का माहौल बहुत ही साफ और शांति भरा है। यहाँ आपको चारों तरफ हरियाली ही हरियाली देखने को मिलेगी। गाइस, देख सकते हैं ये भारत हेवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड भोपाल एकता पार्क के नाम से ये बना हुआ है, जो कि ये 2025 में काम चालू हुआ था और अप्रैल 2007 को ये पार्क को खोल दिया गया है, जो कि अब ये सभी लोगों के लिए ओपन पार्क है। और इसका जो टाइमिंग है वो भी मैं आपको बता देता हूँ गाइस, जो कि सुबह 5:30 बजे से लेकर सुबह 10 बजे तक है और शाम का जो समय है 4:30 बजे से लेकर रात 8 बजे तक ये पार्क ओपन रहेगा। ये जगह मॉर्निंग वॉक और जॉगिंग के लिए यह जगह बहुत ही परफेक्ट है। गाइस, यहाँ बच्चों के लिए खेलने के लिए बहुत ही अच्छा स्पेस है और फैमिली के साथ टाइम स्पेंड करने के लिए भी बेस्ट जगह है ये। तो आप देख सकते हैं काफ़ी लोग यहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं और ये सेल्फी पॉइंट बने हुए हैं, जगह जगह पे सेल्फी पॉइंट बने हुए हैं। और जो यहाँ पे खूबसूरत चीज़ें बने हुए हैं वो टायर वगैरह, लकड़ी, लोहे के वेस्ट चीज़ों से ये बना हुआ है। और यहाँ पे झरने का भी वाटरफॉल बना हुआ है, जो कि बहुत ही खूबसूरत, आपको शाम के समय में बहुत ही खूबसूरत नज़ारा देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं वीडियो में, अभी आपको शाम का समय हो रहा है, जो कि यहाँ पे सभी लोग यहाँ पे एंजॉय करने के लिए आए हैं। शाम का समय है, ये सभी लोग खेल रहे हैं, बच्चे भी एंजॉय कर रहे हैं। तो देख सकते हैं ये पार्क बहुत ही सुंदर तरीके से बनाया गया है, जो कि बीएचएल के द्वारा ये पार्क को निर्मित किया गया है। तो गाइस, देख सकते हैं ये पीले पीले फूलों की ये फुलवारी जो लगी हुई है, बहुत ही हर जगह आपको देखने को मिलेगा। जहाँ देखेंगे वहाँ आपको फूल पौधे और परफेक्ट जगह है। यहाँ पे आके आप सभी लोग शांति का अनुभव कर सकते हैं। गाइस, देखिए ये बहुत ही सुंदर तरीके से साइकिल को बनाया गया है और साइकिल के पीछे तिरंगा है। और देखिए बच्चे लोग भी यहाँ पे एंजॉय कर रहे हैं, खेलते हुए आपको दिख रहे हैं। और ये देखिए बहुत ही खूबसूरत फूलों से भरा ये गार्डन है। इस गार्डन में बहुत तरह की चीज़ें जो बनाई गई है, आप देख सकते हैं। यहाँ पे सारी चीज़ें अपडेट किया हुआ है। और ये देखिए भारत का मैप और हर स्टेट को इसमें दिखाया गया है, दर्शाया गया है। और सभी इसमें देखिए राजस्थान आपको दिख रहा है और देखिए सबसे बीच में मध्य प्रदेश भोपाल, यहाँ पे बीएचएल है, 4 नंबर गेट पे ये बना हुआ है। और ये देखिए पूरा इसमें पूरे भारत के मैप पे पूरे जो स्टेट हैं वो पूरे स्टेट को दर्शाया गया है। और ये देखिए अभी इसमें 7 तारीख से इसका ओपनिंग हुआ है, मतलब 7 तारीख से ये ओपन हुआ है पब्लिक के लिए। तो गाइस, आप लोग भी आ सकते हैं, सभी के लिए हैं। और मैंने टाइमिंग वगैरह भी आपको बता दिया है। उस टाइमिंग में आके आप इस पार्क में एंजॉय कर सकते हैं। और
बच्चों के साथ में भी एंजॉय कर सकते हैं। बहुत ही देखिए सभी लोग, मतलब ये जिनको जिनको पता चल रहा है वो एक बार ज़रूर इस पार्क में आ रहे हैं, और बच्चों के साथ में, फैमिली के साथ में सभी लोग एंजॉय करते हुए। और ये देखिए, ये यहाँ भी एक सेल्फी पॉइंट बना हुआ है। ये देखिए पूरा टायर का बना हुआ है, जो वेस्ट टायर होते हैं, और लकड़ी है, लोहा है, और इस चीज़ों से ये बनाया गया है। और ये देखिए कि भी एक सेल्फी पॉइंट है, जो आके आप यहाँ पे बैठ के फोटोग्राफ ले सकते हैं। और ये देखिए इसमें लकड़ी का भी काम है, लोहे का भी काम है, और टायर है, काफ़ी चीज़ों का इसमें काम किया गया है। और ये देखिए यहाँ पे झरना भी है, गार्डन भी है, बैठने की भी जगह है, बच्चों को खेलने के भी अच्छा स्पेस है। यहाँ पे आइए और एक बार विज़िट कीजिए और यहाँ का मज़ा लीजिए इस गार्डन का। और आप देख सकते हैं। और चलिए मैं अब आपको आगे का भी वीडियो दिखाता हूँ। तो गाइज आज का वीडियो हमारा यहीं समाप्त होता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें। जय हिंद, जय भारत, भारत माता की जय।